वेलकम बैक टू सीके किचन। आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा, जिसके लिए हमें चाहिए ग्लो, 3-4 छोटी इलायची, 3-4 मोटी इलायची, 4-5 लौंग, 2 चम्मच सौंफ, 5-6 काली मिर्च, 2-3 दालचीनी, 5-6 तुलसी के पत्ते, 1 इंच हल्दी का टुकड़ा, 1 इंच अदरक का टुकड़ा। अब हम पैन में 2 गिलास पानी डालेंगे। अब हम सभी सूखे मसालों का अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। इस काढ़े का टेस्ट काफ़ी यूनिक है और ये हमारी बॉडी को वायरल में हील करने में काफ़ी हेल्प करता है। अब हम वार्म वाटर में पेस्ट को डालेंगे और तब तक इसे बॉईल करेंगे जब तक कि आधा ना रह जाए। अब हमारा काढ़ा रेडी हो चुका है। अब हम स्ट्रेन करेंगे और अपने टेस्ट के अनुसार से काला नमक, शहद और नींबू ऐड करेंगे। अब इस काढ़े को हम हॉट ही सर्व करेंगे क्योंकि ये हमारे गले को बहुत ही रिलीफ देता है।